गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। हम 9th क्लास की पोइट्री पढ़ रहे थे। फर्स्ट पोइम हमने पढ़ी द रोड नॉट टेकन, सेकंड पढ़ी विंड, थर्ड पोइम है अपनी रेन ऑन द रूफ और इसके जो पोइट हैं वो हैं कर्टस कीने। ये किसके बारे में है ये पोइम? ये पोइम बेसिकली बारिश के बारे में है। जैसे आप शब्द सुनते हैं रेन तो आपके मन में क्या आता है? ऐसे ही पोइट अपने विचारों को बता रहा है इसमें कि बारिश को सुनते ही वो अपने बेडरूम में लेटा हुआ है, बाहर देख रहा है, बारिश हो रही है, बारिश की आवाज़ को सुन रहा है तो वो किसी को याद करता है, अपनी माँ को याद करता है जो फिलहाल उसके पास नहीं है, उसके साथ नहीं है। शी इज नो मोर विद हिम, उसके साथ अब है नहीं वो, यानी वो उनकी माँ जो है मर चुकी हैं। अपनी मृत माँ को याद कर रहा है वो जो पोइट है। और जैसे बारिश को सुनते ही क्या विचार आता है मन में? जैसे बड़े लोग होते हैं, थोड़े उम्र में थोड़े बड़े होते हैं, उनके मन में बारिश को सुनते ही चाय और पकौड़े आते हैं। वैसे ही जो बच्चे हैं वो बारिश को सुनते खुश हो जाते हैं। किसान जो है वो बारिश को अगर मतलब उसकी फसल को पानी की जरूरत होती है तो खुश हो जाता है, और कभी कभार उसकी फसल जब पकी पकाई होती है और फिर बारिश होती है तो वो दुखी भी हो जाता है। उसी प्रकार मान लो कि पूरी रात बारिश हो और आप सोचो कि कल इतनी बारिश होगी, स्कूल नहीं जाना पड़ेगा, और जैसे ही सुबह हुई, स्कूल जाने का टाइम हुआ, बारिश रुक गई, तब बच्चे बहुत दुखी होते हैं। तो ये जो पोइम है अपनी रेन ऑन द रूफ बारिश पर है। When the humid shadows hover, ह्यूमिड वैसे तो होता है गीला, नम, तर, और शैडोज परछाइयां। गीली परछाइयां का मतलब है यहाँ ब्लैक क्लाउड्स। क्या मतलब है? ब्लैक क्लाउड्स, काले बादल। होवर होता है मंडराना, होवर होता है मंडराना। When the humid shadows hover, जो काले बादल थे वो मंडरा रहे थे, जब काले बादल मंडरा रहे थे, ओवर ऑल द स्टारी स्फीयर्स, कहाँ मंडरा रहे थे? ओवर, ऊपर, किसके ऊपर? द स्टारी, स्टारी मतलब तारों से भरे हुए, और स्फेयर होता है यहाँ आसमान। तारों से भरा हुआ आसमान था तो मतलब हो सकता है रात का समय रहा होगा। यानी जब बादल मंडरा रहे थे किस पर? तारों से भरे हुए आसमान पर। And the melancholy darkness gently weeps in rainy tears. melancholy का मतलब होता है सैड, दुखी, और डार्कनेस अंधेरा। तो इस समय जो दुखी अंधेरा है वो क्या है? जेंटली वीप्स, धीरे धीरे रोता है, इन रेनी टीयर्स। और कैसे रोता है? नॉर्मल आंसू नहीं रोता है वो, रेनी टीयर्स, बारिश की आंसू रोता है। यानी जब बारिश ऐसा लग रही है कि उस अंधेरे के आंसू हैं। अंधेरा कैसा है? मेलंकली, सैड, उदास है वो। What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed. वो कह रहा है कि बारिश का मौसम हो रखा है, काले बादल मंडरा रहे हैं, तो what a bliss, bliss का मतलब है ब्लेसिंग, आनंद। कितना आनंद की बात है, कितना मजा है। टू प्रेस द पिलो, किसमें? टू प्रेस, दबाने में, द पिलो, तकिए को दबाकर सो रहा हूँ, कितना मजा है। ऑफ ए कॉटेज चैम्बर बेड, कहाँ सो रहा है? कॉटेज यानी मकान, चैम्बर यानी कमरा। कॉटेज चैम्बर को हम कह सकते हैं बेडरूम। अपने बेडरूम में, अपने बेडरूम के बिस्तर पे वो सो रहा है आराम से तकिए को दबा करके, कितना मजा आ रहा है उसे। एंड लाई लिसनिंग टू द पैटर ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवरहेड, एंड लाई, और लेटा हुआ है, तकिए को दबाकर आराम से लेटा हुआ है। लिसनिंग, सुन रहा है, किसको? टू द पैटर, पैटर मतलब बारिश की आवाज, साउंड ऑफ द रेन। जब बारिश की बूंदें जमीन पर गिरती हैं तो जो आवाज आती है उसको बोलते हैं। बारिश की आवाज को सुन रहा है आराम से। ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवरहेड, जो ये बारिश है, ओवरहेड का मतलब होता है सर के ऊपर, यानी अगर कमरे में है तो मतलब छत के ऊपर। छत के ऊपर जो बारिश की बूंदों की आवाज आ रही है उसको सुन रहा है आराम से, तकिए को दबा के आराम से अपने बिस्तर पे लेटा हुआ है। तो ये था अपना फर्स्ट स्टेंजा, कौन सी पोइम का? द रेन ऑन द रूफ।
सेकंड स्टेंजा है अपना, एवरी टिंकल ऑन द सिंगल्स हैज एन इको एंड इन द हार्ट। एवरी टिंकल, टिंकल का मतलब है टन टन की आवाज। हर जो आवाज आ रही है, प्रत्येक आवाज के साथ सिंगल्स, सिंगल का मतलब होता है रेक्टेंगल शेप में टाइल्स होती हैं, रेक्टेंगल शेप में टाइल्स होती हैं, जो पहाड़ों पे जो घर होते हैं जहां अक्सर खूब सारी बारिश होती है, वहां रेक्टेंगल शेप में टाइल्स लगाई जाती है, उनको बोलते हैं सिंगल्स। हैज एन इको, इको का इको मीन्स गूंज। एवरी टिंकल ऑन द सिंगल्स, जैसे ही टाइल्स पर टन टन की आवाज होती है, टाइल्स पर बारिश गिरती है तो टन टन की आवाज होती है। हैज एन इको, गूंज होती है कहाँ? इन द हार्ट, मेरे दिल में। तो उस प्रत्येक गिरती बूंद के साथ मेरे दिल में गूंज होती है। एंड ए 1000 ड्रीमी फैंसीज इनटू बीजी बीइंग स्टार्ट, और उस बारिश की आवाज के साथ क्या होता है? 1000, हजारों, ड्रीमी फैंसीज, सपनों जैसी कल्पनाएं, फैंसीज कल्पनाएं, सपनों जैसी कल्पनाएं जो है ना हजारों, इनटू बीजी बीइंग, बीजी बीइंग का मतलब है ह्यूमन बीइंग, ह्यूमन बीइंग जो बीजी है। और ह्यूमन बीइंग कौन है यहाँ? पोइट खुद। स्टार्ट, शुरू हो जाती हैं जैसे ही बारिश की आवाज में सुनता हूँ, मेरे लाखों हजारों कल्पनाएं, मैं सपनों जैसी कल्पनाएं करना शुरू कर देता हूँ, मैं सपनों को जीना शुरू कर देता हूँ। एंड ए 1000 रिकलेक्शंस, रिकलेक्शंस का मतलब है मेमोरीज, यादें, और हजारों यादें। वीव देयर एयर थ्रेड्स इनटू वूफ, हजारों यादें जो है ना, वीव, वीव होता है बुनना, वीव होता है बुनना, बुनना शुरू कर देती हैं क्या? एयर थ्रेड्स, हवाई धागे, यानी काल्पनिक बातें। हवाई धागे मतलब काल्पनिक बातें। इनटू वूफ, वूफ होता है ताना बाना, वूफ होता है ताना बाना। हजारों यादें अपना ताना बाना बुनना शुरू कर देती हैं। मैं बिजी हो जाता हूँ पास्ट को याद करने में। जैसे ही बारिश की बूंदों को गिरते हुए सुनता हूँ, मैं अपने पास्ट को याद करता हूँ, कल्पनाओं में खो जाता हूँ। एज आई लिसन टू द पैटर ऑफ द रेन अपॉन द रूफ, और ये कब होता है मेरे साथ? एज आई लिसन, जैसे ही मैं सुनता हूँ, किसको? द पैटर, पैटर होता है द साउंड ऑफ रेन, द साउंड ऑफ रेन, बारिश की गिरने की आवाज। जैसे ही मैं बारिश के गिरने की आवाज सुनता हूँ तो मेरे साथ ये होता है, मैं यादों में खो जाता हूँ, हजारों कल्पनाएं करता हूँ। ऑफ द रेन अपॉन द रूफ, अपॉन द रूफ, बारिश को छत पे गिरते हुए जब मैं सुनता हूँ तो मेरे साथ ऐसा होता है, मैं कल्पनाओं में खो जाता हूँ। ये था अपना सेकंड स्टेंजा। अब हम देखेंगे थर्ड स्टेंजा। थर्ड स्टेंजा अपना, नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर। पोइट कहता है नाउ इन मेमोरी, अब यादों में, कम्स माई मदर, मेरी माँ आती है। वो कहता है कि अब मेरी माँ मेरी यादों में आना शुरू होती है। एज सी यूज्ड इन ईयर्स अगोन, अगोन पहले, ईयर्स वर्षों, एज सी यूज्ड जैसा कि वो किया करती थी, ईयर्स अगोन वर्षों पहले, वर्षों पहले क्या क्या करती थी वो? टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स, टू रिगार्ड, रिगार्ड का मतलब है प्यार से देखना, प्यार भरी नजरों से देखना। वो प्यार से देखा करती थी किसको? द डार्लिंग ड्रीमर्स, ड्रीमर मतलब सपना ले रहे, और डार्लिंग मतलब प्रिय, उसके जो प्रिय बच्चे हैं जो सपना ले रहे हैं, अभी सो रहे हैं, सपनों में हैं, उनको बड़े प्यार से देखा करती थी। और सी लेफ्ट देम टिल द डॉन, ओ आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी। और सी लेफ्ट देम, वो उन्हें छोड़ दिया करती थी, मतलब प्यार भरी नजरों से देखा करती थी छोड़ने से पहले। अरे क्या मतलब? से पहले। सी लेफ्ट देम टिल द डॉन, प्रभात तक, सुबह होने तक, सोते हुए देखते रहने से पहले। यानी जब हमारी माँ हमें उठाती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो, इसका मतलब है 2-3 बार और पहले भी आई थी आपको उठाने के लिए, फिर देखा बच्चे सो रहे हैं, सपना ले रहे हैं,
अभी मैं बाद में उठा देती हूँ। तो वो कहती है कि प्रभात होने तक, सुबह होने तक वो देखती रहती थी हमें उठाने से पहले। ओ आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी। फॉन्ड लुक, फॉन्ड लुक का मतलब है यहाँ प्यारी नजर। ओ आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी, अरे मैं महसूस कर पा रहा हूँ उसकी प्यार भरी नजर को, ऑन मी, मुझ पर। एज आई लिस्ट, मैं महसूस कर पा रहा हूँ, मैं वो कह रहा है कि मैं देख पा रहा हूँ कि मेरी माँ मुझे प्यार भरी नजरों से देख रही है। कब? एज आई लिस्ट, लिस्ट का मतलब है लिसन। एज आई लिसन, जैसे मैं सुन पा रहा हूँ, सुन रहा हूँ। किसको? दिस रिफ्रेन, रिफ्रेन का मतलब है गीत। जब मैं इस म्यूजिक को सुन रहा हूँ, और म्यूजिक किसका है? बारिश का। ये जो बारिश का म्यूजिक है, इसको जैसे मैं सुन रहा हूँ तो मैं महसूस कर पा रहा हूँ कि मेरी माँ मुझे प्यार भरी नजरों से देख रही है, जैसा कि वो वर्षों पहले किया करती थी। विच इज प्लेड अपॉन द सिंगल्स, और म्यूजिक कहाँ हो रहा है? विच इज प्लेड, जो बजाया जा रहा है, कहाँ? अपॉन द सिंगल्स, सिंगल्स का मतलब रेक्टेंगल टाइल्स, उन टाइल्स पे जो म्यूजिक बज रहा है। और किस प्रकार का म्यूजिक है? बाय द पैटर ऑफ द रेन, बारिश की जो साउंड है, बारिश की जो आवाज है, बारिश के बूंदों की गिरने की जो आवाज है, उससे जो म्यूजिक बज रहा है, ऐसे कानों में वो जो कर्णप्रिय लग रही है, कानों को अच्छी लगती है, इसलिए वो म्यूजिक कह रहा है उसे। और वो कह रहा है कि उसमें मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मेरी माँ मुझे प्यार भरी नजरों से देख रही हो। ये थी अपनी थर्ड पोइम। थैंक यू, हैव ए नाइस डे।